युवा साथियों, आप सभी को नमस्कार। रेलवे ग्रुप डी बहुत ही एक बड़ी भर्ती और बहुत ही लंबे समय से जिसकी एग्ज़ाम पेंडिंग चल रही थी, आज आखिरकार एक बार फिर से ग्रुप डी की नई एग्ज़ाम तिथि आ गई है। और वो एग्ज़ाम तिथि आपके पास 17 अगस्त की आई है कि 17 अगस्त से रेलवे ग्रुप डी की जो एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम शुरू हो जाएगी। तो युवा साथियों, अपनी तैयारी को एक बहुत ही बेहतरीन कीजिएगा ताकि आप हर हाल में 100% अपना दे पाएँ और 100% आप इस चीज़ को क्रैक कर पाएँ। ये आपके लिए हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। थैंक यू वेरी मच।